आज हम बात करेंगे टिनाइटिस के बारे में। ये क्या है और इसके क्या नुकसान है। टिनाइटिस कानों में या सिर के अंदर बिना किसी बाहरी स्रोत के कान के अंदर सीटी जैसी आवाज का बजना, भिनभिनाना, सरसराहट की आवाज या फिर कोई अलग तरीके की आवाज कान में सुनाई देना, जो कि सिर्फ पीड़ित को ही सुनाई देती है। ये कोई बीमारी नहीं है। ये सुनने की क्षमता को कम करना या कान में चोट लगना, कान की नसों की दिक्कत, बहुत अधिक ईयरफोन का यूज करना, ये इसका कुछ नुकसान भी होता है। कान में फंगल इन्फेक्शन का होना, तेज सिर दर्द रहना। तो हम क्या कर सकते हैं इसमें, बीच बीच में अगर हम वर्किंग है तो फिर ब्रेक लेते रहें, 60 dB से कम के गाने सुने। और अधिक जानकारी चाहिए तो आप चाहत हियरिंग एंड स्पीच डेवलपमेंट क्लिनिक पर विजिट भी कर सकते हैं।